इसमें बाहुबली वाला गाना जोड़ दीजिए। कैसे जोर लग रहा है। पलानी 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 नहीं पलानी। ये हम लोग सीढ़ी चढ़ते हुए इस घनी आबादी में, घनी आबादी ये सन्नाटा वाला आबादी, घनी आबादी बोल रहे सन्नाटा वाला। गिर जाएगा तो खराब हो जाएगा मटन। पर बकरी लोग भी चालाक होता है, पैसा वसूल हो जाएगा बकरी चुरा के लिए तो। ये पहाड़ का दृश्य देखिए, डेंजर है क्या? डेंजर जोन में थे हम लोग ना। यहाँ से गिरेंगे ना तो जो हड्डी है ना, पानी अगर वहाँ से गिरता ना, हाँ तो 10 रुपये लेते हैं, 20 रुपये लेते हैं गाड़ी का, 50 रुपये लेते हैं। कैसे गाड़ी इधर से गिरता था। ये कौन सा सेंटर हो रहा कराने के लिए? 1 जनवरी। अच्छा 1 जनवरी पिकनिक बनाने के लिए कौन आता है इधर? वो है बहुत कोई आता है। चलता फिरता गाड़ी इधर ही आ गई। लेकिन ये भयानक है। और ये वाहन ये दूर से पलानी को, और ये रहा खार। उधर देखिए लगता चुट्टा मार रहे हैं। और ये रहा हमारा इतना प्यारा और ये लेजेंड रैपर का बादशाह। ये रहा हमारा वाहन जिसमें हम सवारी करेंगे। जंगल है, पहाड़ पर्वत है, हम लोग घर पे रास्ते बंद कर आई होप कि ये पलानी वाटरफॉल वीडियो में आपको मज़ा लगा हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, ताकि मैं इसी तरह का ब्लॉग लाता रहूं। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।